हेलो एवरी वन वेलकम बैक टू नेट अ बेटर इंग्लिश वेयर यू लर्न इंग्लिश इन ईजी वे आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ टाइम रिलेटेड इंग्लिश सेंटेंसेस. मतलब ऐसे सेंटेंसेज जिनमें समय या टाइम के बारे में बात की जाए या ऐसे सेंटेंसेस जिनमें समय या टाइम शब्द का यूज़ किया गया हो इन सेंटेंसेस के साथ आप कुछ नए फ्रेजेस भी सीखेंगे जिनका यूज़ करके हम अपने सेंटेंस को और ज़्यादा इफ़ेक्टिव या अट्रैक्टिव बना सकते हैं अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें और शेयर करें समय किसी के लिए नहीं रुकता टाइम डजेंट स्टॉप फॉर एनी वन टाइम डजेंट स्टॉप फॉर एनी वन समय हर घाव भर देता है टाइम हील्स एवरीथिंग टाइम हील्स एवरीथिंग समय बहुत जल्दी बीत जाता है टाइम पासज़ वेरी क्विकली टाइम पासिज़ वेरी क्विकली या टाइम फ्लाइज टाइम फ्लाइज़ समय बहुत जल्दी बीत जाता है कल कभी नहीं आता देयर इज़ नो टाइम लाइक द प्रजेंट देयर इज़ नो टाइम लाइक द प्रजेंट अभी क्या समय हुआ है वॉट टाइम इज़ इट नाउ वॉट टाइम इज़ इट नाउ या वाट इज़ द टाइम नाव वाट इज़ द टाइम नाव अभी क्या समय हुआ है क्या आप मुझे समय बता सकते हैं कैन यू टैल मी द टाइम कैन यू टैल मी द टाइम क्या आप मुझे समय बता सकते हैं मैं व्यायाम के लिए समय नहीं बना पा रही हूँ आई एम नाट एबल टू मेक टाइम फॉर एक्सरसाइज़ आई एम नाट एबल टू मेक टाइम फॉर एक्सरसाइज़ आप अपना वक्त कैसे गुजारते हैं हाउ डू यू स्पेंड योर टाइम हाउ डू यू स्पेंड योर टाइम आप अपना वक्त कैसे गुजारते हैं मैं कुछ ना कुछ नया सीख कर अपना समय व्यतीत करती हूँ आई स्पेंड माई टाइम लर्निंग समथिंग न्यू आई स्पेंड माई टाइम लर्निंग समथिंग न्यू आपको अपने ख़ाली समय में क्या करना पसंद है वॉट डू यू लाइक डूइंग इन योर स्पेयर टाइम स्पेयर टाइम का मतलब होता है ख़ाली समय इसको इस तरह भी बोल सकते हैं वॉट डू यू लाइक डूइंग इन योर फ्री टाइम मुझे अपने खाली समय में पढ़ना पसंद है आई लाइक रीडिंग इन माई स्पेयर टाइम आई लाइक रीडिंग इन माई स्पेयर टाइम या आई लाइक रीडिंग इन माई फ्री टाइम वह अपना समय काटने के लिए वीडियो बनाती है शी मेक्स वीडियोज टू पास हर टाइम या शी मेक्स वीडियोज़ टू किल हर टाइम किल टाइम का मतलब होता है समय काटना कठिन समय में थोड़ा सब्र रखें सब सही हो जाएगा हैव सम पेशेंस इन टफ टाइम्स एवरी थिंग विल बी फाइन हैव सम पेशेंस इन टफ टाइम्स एवरी थिंग विल बी फ़ाइन मेरे पास समय की कमी है मतलब मेरे पास समय नहीं है आई एम शॉर्ट ऑफ़ टाइम शॉर्ट ऑफ टाइम का मतलब होता है समय की कमी होना इसको इस तरह भी बोल सकते हैं आई एम रनिंग आउट ऑफ टाइम रन आउट ऑफ टाइम का मतलब भी होता है समय की कमी होना मैं अपना बहुत सारा समय बचाने के लिए ऑनलाइन ख़रीदारी करता हूँ आई शॉप ऑनलाइन टू सेव अ लॉट ऑफ माई टाइम आई शॉप ऑनलाइन टू सेव अ लॉट ऑफ माई टाइम यह तो समय ही बताएगा कि कौन सही है और कौन गलत

इसी सेंटेंस को मैंने स्टार्टिंग में भी बताया था जो कुछ अलग तरह से था इसको इस तरह भी बोल सकते हैं टाइम एंड टाइड वेट फॉर नन आज मेरे पास समय ही समय है टुडे आई हैव अ लॉट ऑफ टाइम टुडे आई हैव अ लॉट ऑफ टाइम या आई हैव ऑल द टाइम इन द वर्ल्ड टुडे आई हैव ऑल द टाइम इन द वर्ल्ड टुडे सही समय आने पर सब पता चल जाएगा एवरी थिंग विल बी नोन वेन द राइट टाइम कम्स एवरी थिंग विल बी नोन वेन द राइट टाइम कम्स या एवरी थिंग विल बी नोन इन द फुलस ऑफ टाइम फुलनेस ऑफ टाइम का मतलब होता है सही समय तुम अपना कीमती समय फालतू बातों में बर्बाद करते हो यू वेस्ट योर प्रीशियस टाइम ऑन यूजलेस थिंग्स यू वेस्ट योर प्रीशियस टाइम ऑन यूजलेस थिंग्स लगता है तुम्हारे पास बहुत सा खाली समय है इट सीम्स यू हैव अ लॉट ऑफ फ्री टाइम या इट सीम्स यू हैव अ लॉट ऑफ स्पेयर टाइम इसको इस तरह भी बोल सकते हैं इट सीम्स यू हैव टू मच टाइम इन योर हैंड्स टू मच टाइम इन हैंड्स का मतलब होता है किसी के पास बहुत सा खाली समय होना इसे ख़त्म करने के लिए कुछ और समय लीजिए टेक सम मोर टाइम टू फिनिश इट टेक सम मोर टाइम टू फिनिश इट अपना समय जियो यह कभी वापस नहीं आएगा अपना समय जियो मतलब अपना जीवन जियो इंजॉय करो लिव योर टाइम इट विल नेवर कम बैक लिव योर टाइम इट विल नेवर कम बैक इस समय के लिए इतना काफ़ी है मतलब फिलहाल के लिए इतना काफ़ी है दैट्स इनफ फॉर द टाइम बींग दैट्स इनफ फॉर द टाइम बींग फॉर द टाइम बींग मतलब फ़िलहाल के लिए